बंधुगण कुकुर काश बा हुंपी काश को संपूर्ण भाव भल करने एक चमत्कारी घरोई उपचार नहीं आसी। बंधुगण कुकुर काश बा हुंपी काश क्या कहुए प्रथमे जाणी नियंतु। सर्द गरम जुगु जदि आपण को सर्वदा काश हेउछि एवं काश पई जदि आपण कोनोसी प्रतिषेधक नेउ नाहंती बा विभिन्न प्रकार औषधर सेवन करिबा परे मध्य जदि आपणकर काश भले हो नाही तेबे आपणक सही काश अनेक दिन धरि लागि रुहे तेबे ताहाको हुंपी काश बा कुकुर काश कुहा जाय। यह छोट बड़ समस्तंकु होइथाय। कुकुर काश बा हुंपी काश हेबा द्वारा आपणक छाती गळारे बहुत कष्ट अनुभूत होइथाय। आज मु आपणक पई एमिति एक घरोई उपचार नहीं आसी जार सेवन द्वारा आपणकर एही समस्या सबुदिन पई दूर होई जिवो। एहा बनेबा बहुत सहज अटे एवं एथिरे व्यवहृत समस्त सामग्री आपणक रोसई घर बहुत सहजरे मिल जिवो। तेबे चलंतु जानिबा एहा को आपण केमिति बनेबे एवं आपण एहार सेवन केमिति करिवे। किंतु ता पूर्व मु आपण माने कहि रखिबि जदि आपण माने ए जे हम चैनल को सब्सक्राइब करि नांती तबे तळे थिबा सब्सक्राइब बटन ऊपर क्लिक करि हम चैनल को सब्सक्राइब करि नियंतु एवं पाखते नोटिफिकेशन बेल ऊपर निहाती क्लिक करंतु। एहा आम जो नूतन वीडियो अपलोड करूँ तार नोटिफिकेशन आपण माने प्रथम पाई परिबे एवं हम चैनल माध्यम बहु किछि शिक्षणीय जिंस आपण माने शिखिबाकू पाइबे। बंधुगण एथिपाई आपण को प्रथम सामग्री आवश्यकता पड़िबो ताहा हटे रसुण। रसुण तो आपण को रोसई घरु आपण को बहुत सहजरे मिल जाए। बंधुगण रसुण रे एंटीवायरल एजेंट्स मिली थाए। यह ठंडा काश एवं कफ पई चमत्कारी औषधि अटे। यह छड़ा यह आपण को काश को मूलरु शेष करिथाए। एथिरे आहुरी अनेक प्रकार स्वास्थ्य लाभ मिली थाए। कुकुर काश बा हुंपी काश को भल करिया पई आपण प्रथमे अल्प रसुण नियंतु एवं एथिरु चोपा काढी दियंतु। देखंतु मु रसुणर चोपा काढी देइछि। एबे आपण एहाकू ग्राइंडिंग करि नियंतु नहले बाटी नियंतु। देखंतु मु एहाकू बाटी देली। एबे मु एहाकू चिपुडी एथिरु रस बाहर करि नेबे। एबे हमकू रसुण रस मिली गला। एथिपाई आपण को द्वितीय सामग्री आवश्यक ताहा अटे महू। आपण एथिपाई शुद्ध महूर प्रयोग करंतु। आजिकाली ओरिजिनल महू मिलवा स्वप्न हो गलानी तथापि आपण भल महू खोजिबाकू चेष्टा करंतु। महूरे एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज मिली थाए जहां आपणकर कुकुर काश बा हुंपी काश को ठीक करिया पई बहुत अधिक लाभदायक अटे। एही उपचार को बनिया पई प्रथमे आपण एक पात्र को 1 चमच महू नियंतु। एबे आपण एथिरे पूर्वरु प्रस्तुत करी रखिथिबा रसुण रस 20 टोपा मिसांतु एवं एहाकू भल भाबे मिक्स करि दियंतु। एबे आपणकर एही उपचार प्रस्तुत। एबे जानिबा आपण एहार सेवन केमिति करिवे। बंधुगण एहाकू एही परि भाबे बनै प्रत्येक 4 घंटा थरे एहार सेवन करंतु। देखिबे आपणकर कुकुर काश बा हुंपी काश सबुदिन पय भल होई जिवो। एहार प्रयोग करंतु एवं आपणकू कोन रिजल्ट मिलला मते कमेंट करी निहाती जणातु। जदि आज भिडियोटी आपको टिके भल लगे तेज गोटे लाइक करूँ एवं एमती प्रकार वीडियो देखा आम चैनल को सब्सक्राइब करूँ। तेबे बंधुगण आज पुणी देखा एक नूतन सुंदर अध्याय सह। धन्यवाद।